वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। प्लीज कम मिस्टर एडम, थैंक यू। Thank you so much, and I want to thank this community. Your overwhelming support during the primary. I visited you and sat down with your leadership and Brother Nadeem, my good friend. You not only stood with me during the race, but you showed just the commitment and dedication of this important community. The Sikh community is such an asset to our city. सत नाम वाहे गुरु, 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 सत सत नाम वाहे गुरु, सत नाम वाहे गुरु, सत नाम वाहे गुरु, सत सत नाम वाहे गुरु, सत नाम वाहे गुरु, सत नाम वाहे गुरु, सत सातो नाम वाहे गुरु, सातो। I am here to honor to be here your event today, and I appreciate anything you need from the district attorney's office. Please reach out to me. I'm here to represent district attorney Melinda Katz, and she is sorry that she couldn't be here today to celebrate with you. Thank you so much. Sat Sri Akal. God bless everyone here on your celebration. God bless America on Labor Day weekend. Thank you. Linda Lee, she's going to be a Belarus. And November 4, she's going to be a city council. So, yeah, please. Hello, Bole Sorihan. Sat Sri Akal. Thank you so much for inviting me here today to celebrate this important holiday. I want to say thank you to all of our community members for showing up to the Nagar Kirtan today. This is a beautiful gathering of our Sikh community right here in Richmond Hill, the heart of Little Punjab, and it's an honor to have served you in the past year, and I hope to continue being in service with you for the next few. How are you feeling today? It's a powerful symbol of respect to the Sikh community and our continuing admiration of this community, and the turban is a way of showing my respect for the community. So Eric Adams came here especially in Sikh Culture Society, and he wears a turban, and he's saying he's feeling very proud. Vahe Guru, Sat Naam Vahe Guru, Sat Naam Vahe Guru, Sat Naam Vahe Guru, Sat Naam. Sikh Culture Society ਵੱਲੋਂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹਨੂੰ ਬੜਾ ਹੀ ਹਰਸ਼ੋਲਾਸ ਨਾਲ ਰਿਚਮੰਡ ਹਿੱਲ ਵਿਖੇ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਇਸ ਟਾਈਮ ਅਸੀਂ 101 ਐਵਨਿਊ ਦੇ ਮੌਜੂਦ ਹਾਂ, ਜਿੱਥੋਂ ਦੀ ਹੈ ਪੂਰਾ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ 101 ਐਵਨਿਊ ਤੋਂ ਹੁੰਦਾ ਹੋਇਆ ਲਿਬਰਟੀ ਐਵਨਿਊ ਹੁੰਦਾ ਹੋਇਆ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦਾ ਸਿਆਸੀ ਗੜ੍ਹ, ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦਾ ਪੰਥਕ ਗੜ੍ਹ ਇਹਨੂੰ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਇਸ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਪਾਲਕੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੋਭਿਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਔਰ ਇਸ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਮ ਹੁਮਾ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਸੰਗਤਾਂ ਹਨ ਪੂਰੇ ਈਸਟ ਕੋਸਟ ਤੋਂ ਪੂੰਜੀਆਂ ਹਨ ਔਰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅੱਗੇ ਨਤਮਸਤਕ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਹਨ। ਆਓ ਵਿਖਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਇਸ ਗੁਰਪੁਰਬ ਦੀ ਹੋਰ ਝਲਕੀਆਂ। ਇਸ ਟਾਈਮ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਜਤਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਬੋਪਰਾ, ਮੁੱਖ ਸੇਵਾਦਾਰ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਿੱਖ ਕਲਚਰ ਸੁਸਾਇਟੀ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੇ ਸਿਆਸੀਗੜ੍ਹ ਰਿਚਮੰਡ ਹਿੱਲ ਵਿਖੇ ਕੱਢਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹਣਗੇ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ, ਕੀ ਕੁਝ ਬੇਨਤੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਗੇ? ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਸਮੁੱਚੇ ਸਿੱਖ ਜਗਤ ਨੂੰ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਦੀ ਲੱਖ ਲੱਖ ਵਧਾਈ ਦਿੰਦਾ ਹਾਂ।
जिथे मैं बधाई दिंदा हाँ उत्थे मैं मीडिया का धन्यवाद करना चाहुंदा वा क्योंकि ये मीडिया जिहड़ी साडी आवाज़ आ ये पूरे संसार विच पहुंचाउंदा वा। ये जो एरिया रिचमिंड हिल आ इहनू राजधानी भी कहा जाता न्यूयॉर्क का क्योंकि ये संघनी वसों संघनी आबादी वाला एरिया वा। सो ज़्यादा तादाद दे विच साडे जिहड़े पंजाबी भरा जिहड़े आ उस रिचमिंड हिल दे विच रहिंदे आ। सो ये दसवां महानगर कीर्तन जो कढ़िया जा रहा वा ये शुरू किया साडे सत्कारयोग गुरदेव सिंह जी कंग जिहड़े इहदे फाउंडर प्रधान सी उस समय दे ओह मुख सेवादार सी उन्होंने ये शुरू कराया सी। ये निरंतर लगातार चलता जा रहा पर बदकिस्मती कह सकते हैं कि लास्ट ईयर इहनू नहीं कढ सके क्योंकि कोविड-19 जो महामारी पूरे संसार दे विच फैली हुई सी उहदी वजह करके सारी दुनिया जिहड़ी तरह तरह कर रही सी पूरा संसार अपने घरां दे विच बैठा सी उस वजह कारण असीं उह नगर कीर्तन नहीं कढ सके। पर इस टाइम गुरु महाराज की बड़ी अपार बख्शिश आ क्योंकि आपां सारे जाणदे हां कि इह माहौल जिहड़ा हौली हौली रैगूलर होण जा रहा वा उहदे करके असीं जिहड़े रैगूलर प्रोग्राम आ इह करन जा रहे हां। सो कोविड तों बाद इह पहला नगर कीर्तन आ जिहड़ा आप समुचियां संगतां दे सहयोग नाल ते उत्साह नाल प्यार नाल इह कढ़िया जा रहा वा। असीं आप संगतां दा बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं। ये वो दिन आ जो 1604 ईस्वी में धन धन बाबा बुढ़ा साहब जी के शीश से रख के ते गुरु अर्जन देव जी चौर साहब की सेवा करते आए थी ते हरिमंदर साहब प्रकाश किया पोथी का। सो उदों बाबा गुरु अर्जन देव जी ने बाबा बुढ़ा साहब जी ने कहा बुढ़ा साहब खोलो ग्रंथ लियो आवाज़ सुने सब पंथ ले आवाज़ बुढ़ा बुख बोले सुई महला पंजवां संतां के कारज आप खलोवा हर कम करावन आया राम धरत सहावी ताल सहावा विच अमृत जल छाया राम। गुरु गोबिंद सिंह जी ने साडे लिविंग गुरु सानू दे के गए सी उन्हां दा हुक्म सी सब सिखन को हुक्म है गुरु मान्यो ग्रंथ। सो उस गुरु दा असीं अज जो पहला प्रकाश दिवस आ मनाउण रहे हाँ गुरद्वारा सिख सोसायटी वालों समुचियां सरबत पंथक जथेबंदियां सभावां वालों ट्राई स्टेट के गुरुद्वारों वालों। सो असी गुरुद्वारा सिख सोसायटी की समुची प्रबंधक कमेटी जिहड़ी आ आप संगतां दा धन्नवाद करते हैं कि जो शमूलीयत करके इस नगर कीर्तन की रौनक वधा रहे जे जस पंजाबी दा अपनी प्रबंधक कमेटी वालों असी बहुत बहुत धन्नवाद करते हैं कि जो साडा लाइव प्रोग्राम भी सवेर ते शाम नूं चलाउंदे ने अज चेचे तौर पर सानू कवर कर रहे ने। सो असी फिर तो इन्हां दा बहुत बहुत धन्नवाद करते हैं समुचियां संगतां नूं फिर तो गुरपुरब दीआं लख लख वधाईआं होवण जी। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। सत नाम वाहे गुरु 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 सत सत नाम वाहे गुरु सत नाम वाहे गुरु सत नाम वाहे गुरु सत नाम वाहे गुरु। मैं धन्यवादी हाँ बाबा मक्खन शाह गुरुद्वारा की समुची प्रबंधक कमेटी का जेड़े हर साल ही जी आया करते ने जो ये दसवां महानगर कीर्तन जेदे फाउंडर साढ़े सत्कार जो सरदार गुरदेव सिंह जी कंग जिन्होंने शुरू की सी तो निरंतर लगातार चलता आ रहा वा। सो अज भी जिन्हिया शख्सियत खलोतियां ने स्टेज पर मैं इन्हों का सारे का बहुत बहुत धन्यवाद करता वा जिन्हों की समुची टीम जी आया वास्ते खलोती है धन धन गुरु ग्रंथ साहब वास्ते मैं अपने वालों अपनी समुची प्रबंधक कमेटी वालों आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद करता हाँ तो समुचिया संगतों अज पहले प्रकाश दिवस की खुशी के लख लख बधाइया दिता हाँ। सब सीखण को हुक्म है गुरु मान्यो ग्रंथ
श्री गुरु ग्रंथ साहब जी के प्रकाश उत्सव दिहाड़े नूं लै के ये दसवां नगर कीर्तन जो गुरद्वारा सिखर सोसायटी समूह गुरद्वारा प्रबंधक कमेटियां पंथक जथेबंदियां सारे के संगती रूप के सहयोग के नाल कढ़िया जा रहा। चेचे तौर पर मैं गुरद्वारा इस वेले जो असी बाबा मक्खन शाह लबाणा सिख सेंटर विखे पहुंचे हाँ, जिथे मैं इस प्रबंधक कमेटी का भाई बलदेव सिंह जी जिहड़े मौजूदा प्रधान ने इन्हां दे नाल जिन्नी प्रबंधक कमेटी आ इन्हां वीरां ने साबका ने आउण वाले ने इन्हां नालां सारयां दे नाल दास ने सेवा निभाई आ। मैं चेचे तौर पर इस प्रबंधक कमेटी का इत्थों दीआं संगतां दा बहुत धन्नवादी हाँ, क्योंकि जदों भी अज सारे सिखां दी बदौलत जे न्यूयॉर्क सिटी का मेयर बुलाजियो गुरद्वारा सिखर सोसायटी क्योंकि सिखा का सांझा स्थान उत्थे आ के उन्हें दस्तार सजाई, जे आने वाला मेयर आ एरिक एडम वह अज उत्थे आया उन्हें अज आके दस्तार उत्थे सजाई है। गुरद्वारा सिख सोसायटी प्रबंधक कमेटी जिन्हें कि बड़ा निग्र फैसला करके अज दसवां नगर कीर्तन गलिया पवित्र करते हुए गुरु ग्रंथ साहब जी दर्शन दे रहे हैं, ये साडा सारयां दा फर्ज बनता है। धन गुरु नानक साहब जी का प्रकाश दिहाड़ा 19 नवंबर को आ रहा है, जिसके संबंध में 6 तरीकों गुरद्वारा संत सागर का महानगर कीर्तन होगा, उस सारे संत दर्शन देन। हुण मेरे नाल मौजूद ने गुरदेव सिंह कंग जो कि पहली बार अगर कहा जाए तो नगर कीर्तन जिहड़ा हैगा इन्हां दी अगवाई दे विच जिहड़ा हैगा वह रिचमंड हिल विखे कढ़िया गया सीगा, और जिहड़ी इन्हां दी प्रबंधक कमेटी तो लैके हुण तक जिहड़ा हैगा एडवाइस देंदे हुए सिख कल्चर सोसायटी नूं और जिहड़ी कमेटी मैंबरस ने उन्हां नूं दसदे हुए और इन्हां दी अगवाई दे विच कई सारे जिहड़े प्रोग्राम ने उलीके गए ने, ते अज भी COVID-19 दी सिचुएशन तो बाद भी जिहड़ा हैगा पंजाबियों के सियासी गढ़ विच पंजाबियों के पंथक गढ़ दे विच गुरदेव सिंह कंग जिहड़े ने वो अज भी इस तरीके अगवाई करते नज़र आ रहे हैं, कि कुछ बेनती वो संगत को करना चाहेंगे आओ उन्हें तो जानते हैं। वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह। सब तो पहला श्री गुरु ग्रंथ साहब जी का कोट कोट धन्यवाद आ जिन्हों की रहनमई के अंदर अज ये दसवां महान नगर कीर्तन श्री गुरु ग्रंथ साहब जी के प्रकाश दिहाड़े के उत्सव में लैके कढ़िया जा रहा। समूह संगत का ठाठा मारदा कट्ठ अज नज़र आउण दिया, क्योंकि एक कोविड दी वजह दे नाल ये पहला जिहड़ा नगर कीर्तन जिहदी सिटी ने परमिशन दित्ती आ सानू कढ़न वास्ते, क्योंकि आपां सारयां नूं पता कि कोविड दे दौरान आपां कोई भी धार्मिक कोई भी फंक्शन बाहर खुले तौर पर नहीं कर सके, ते अज इस चीज़ दा मैं बधाई देना सिटी ऑफिशियल नूं, क्योंकि मेयर बुलासियो वह भी सिख सोसायटी दे विच आया जिन्हें दस्तार सजाई आ, क्योंकि 30 साल बाद 1992 दे विच डिंक ने सजाई सीगी, तो मेयर साड़ियां परेडां दे उत्ते आउंदा रहा सिख कम्यूनिटी नूं रैकोनाइज करदा रहा, सानू उहने परमिशन दित्ती आ कि सिखां नूं दस्तार बन के उहदे विच NYPD दे विच अज जिन्हें अगला मेयर बनना NYPD दे विच असीं उहदे कोल रिक्वेस्ट कीती आ, उह जिन्ने साडे मुंडे कुड़ियां जिहड़े साडे नौजवान उन्होंने NYPD का टैसट पास किए हुए हैं, कोविड की वजह ना सब कुछ रुकिया सीगा, वो सारयां नूं छेदी तो छेदी जिहड़ा उन्होंने कहा कि उन्होंने प्रोसैस करके उन्होंने सिटी के जिहड़ियां NYPD से उन्होंने भर्ती करो, जिन्नियां साडियां सरकारी एजेंसियां ने फायर डिपार्टमेंट वा होर जिन्नियां ने वो तो वह सिख कम्यूनिटी वो जॉबां प्रदान करो, ता कि असी इस सिटी के रेंदे हुए अपने आप में महसूस कर सकीए कि असी सिटी के पार्ट हाँ। दूसरा जदों साढ़े तो हेट क्राइम हुंदा जदों अज मेयर ने जिन्हें बनना उन्हें भी दस्तार सजाई आ एयर अकैडमी ने, तो ये पता लगता वा कि असी इस पार्टी के बच्चों जिहड़े हर एक बंदा रैकोनाइज करता कि ये कोई वक्रे नहीं है, हालांकि सारे धर्म जिहड़े आ बराबर दे आ, सब सिखण को हुक्म है गुरु मान्यो ग्रंथ श्री गुरु ग्रंथ साहब जी साडे लिविंग गुरु ने, जिन्हां नूं असी लिविंग गुरु लैके सारी दुनिया संसार भर के असी चलते हाँ, जिन्ने साडे इलैक्टेड ऑफिशियल होंदे ने वह भी नकमस्तक होंदे ने। मैं चेचे तौर पर जस पंजाबी का जिन्ना होर मीडिया आया वह भी तहत नूं धन्नवादी हाँ, क्योंकि लोगों च अज उत्साह वा संगत दे विच अज बहुत भारी उत्साह वा जिहड़ा कि असी पहली बारी कोविड तो बाद जिहड़े इकट्ठे होए हाँ, सच्चे पातशाह जिहड़ा लोगों की जिहड़ी लाइफ नूं आ वह नॉर्मल तरीके दे नाल लियावे, तां कि ये जिहड़ी साडी संगत आ जिन्नी भी जो जीव आ वेखो असी COVID-19 दे विच बहुत ज़्यादा लॉस किया पर उहदे भाणे दे अंदर श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी दे भाणे दे अंदर, पर असीं फिर इहो अरदास करदे हां सच्चे पातशाह लाइफ नूं नॉर्मल लियाओ, हर एक परिवार के घर के खुशियां वरतन, तो असी जिस सिटी में रहिंदे आ साडे जिन्ने भी भैण भाई ने असी एक दूए दे नाल
मिल वरत के रहिए। सो मैं समूह का बहुत बहुत धन्यवादी हाँ। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। बूटा सिंह चीमा जो कि गुरुद्वारे के चेयरमैन भी हैं और यूथ के वलों जोड़ा है कि कुछ सुनेहा दिया जा रहा है संगतों नूं वह भी जानने की कोशिश करते हैं। बूटा जी वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। जिमें कि अज सिख कल्चर सोसायटी वालों दसवां महान नगर कीर्तन श्री गुरु ग्रंथ साहब जी के पहले प्रकाश दिहाड़े संबंध में कढ़ रहे हैं जो कि असीं पिछले साल कोविड के करके नहीं कढ़ सके। इस साल तुसीं देख सकते हैं किवें संगतों का ठाठा मारदा कठ इस गल का गवाह है कि जो कि श्री गुरु ग्रंथ साहब जी को प्यार करने वाले सिख कौम के जो भी साड़ा यूथ होर जिन्हें भी साढ़े संगत आ वो तो ट्राई सेट द आई आ असी समुचिया संगतों को अपील करते हैं कि गुरु साहब के पाए हुए पूर्णिया के गुरु ग्रंथ साहब जी के लड़ लग के उन्होंने पाए पूर्णिया चलीए गुरु साहब खुशियां प्राप्त करिए। असी आई हुई संगतों का ट्राई स्टेट समुचे संगतों का बहुत बहुत धन्यवाद करते हाँ। जस पंजाबी का लक बहुत बहुत धन्यवाद जो कि सारे ही सिख कौम के जो कार्य आ बड़े व्डे पद्धर से कज कवर करते हैं जी। मैं अपने वालों ना नाम लेवा संगत को लख लख बधाई देता हाँ जी। वाहगुरु जी का खालसा वाहगुरू जी की फतेह। ढिल्लों साहब इस टाइम मेरे नाल मौजूद ने की कुछ सुनेहा देना चाहोंगे संगतों? वाहगुरू जी का खालसा वाहगुरू जी की फतेह। सब तो पहला अज जो ये दसवां नगर कीर्तन सिख सोसायटी और समुचिया संगतों के संयोग नाल रिचमेंड हिल दी सड़कों पर कढ़िया जा रहा है, मैं सारे समुचे जगत को इस चीज़ की लख लख बधाई भी देना हाँ। मैं धन्यवाद करता हाँ जिन्हें भी संगत अज इस नगर कीर्तन की खुशी में जिन्होंने शमूलीयत की है उन्होंने अं तह दिलों धन्यवाद करते हाँ। मैं एक मैसेज देना चाहता हाँ अपन समुचिया संगतों गुरु घर कमेटियां उचेचे तौर पर और जो हमारे कम्यूनिटी के लीडर आ मैं बेनती करनी चाहता हाँ कि आओ कभी भी किसी भी गुरु घर वालों किसी जथेबंदी वालों चाहे साढ़े किसी भी संस्था वालों कोई भी सिख कम्यूनिटी का प्रोग्राम उलीकिया जाए उस सारे रल मिल के वध चढ़ के अपना एक कार्य समझते हुए एक सिखी का कार्य समझते हुए संयोग करिए। मैं दोबारा समुचे मीडिया का भी धन्यवादी हाँ। कोट कोट धन धन श्री गुरु ग्रंथ साहब जी का है जिन्होंने अज उन्हां दी कृपा नाल अज बाहरले देशों में बाहर की कम्यूनिटी जो कि आने वाला न्यू मेयर है नवा मेयर बन जा रहा है वह अज सिख कल्चर सोसायटी खुद आप चल के आया सी और उसने अपनी जो शान है साड़ी सिखां दी टर्बन सजा के पग बन के ते उस वे शामिल होया। ये एक खालसे दी गुरु की कृपा सदका है कि वो तो वध ये जिहड़ी सिखी फैल रही है इहदा धन्यवाद कोट कोट धन्यवाद गुरु ग्रंथ साहब जी का है अते समुचियां संगतां दा है। आओ वध चढ़ के अगे तो भी आपां गुरु दियां खुशियां विच शामिल होईए गुरु दियां खुशियां प्राप्त करिए जी। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह।